Hello students, in previous lecture we discussed about the types of cell, right? Then we discussed about galvanic cell. Now today we will discuss about how we can represent that galvanic cell or electrochemical cell, right? During the representation of electrochemical cell, there is always anode is written at left hand side, right? And cathode will be written at right hand side, right? Here at anode oxidation reaction take place. So we can see that during oxidation metal is converted into a metal ion. So at anode we can return the metal convert into metal ion, and between them we have to draw one vertical line. If there is a oxidation of Zn, then we can write that Zn solid, which is converted into Zn plus 2 ion, right? And if there is any ion, means we have to mention its concentration, right? Same, cathode is represented at right hand side, right? Here at cathode a reduction reaction take place. So we can write this metal ion, right, having concentration of C2, which is converted into C copper, right? So it is our reduction reaction. Now that anode and cathode can be separated by salt bridge, right, which is represented by the two vertical parallel lines. Further, remember, you can use that lone word. Here L stands for left, O for oxidation, A for anode, and N for negative. Means always anode will be written at the left hand side on which oxidation reaction take place. And if the oxidation reaction take place, means there is a loss of electron, and if electron are losing during reaction, means our anode will be negative charge, right? Exact opposite of this anode, the cathode will be written at right hand side on which reduction reaction occurs, and during reduction there is a accepting of electron, so we can write that cathode will be our positive, right? There are some example are here. We discuss about Daniell cell in last lecture. Daniell cell means the Zn copper cell, right? In Zn copper cell we discuss that Zn is our anode and copper is our cathode, right? In the representation of that cell we discuss that हमें क्या करना है, तो always anode होगा left hand side पे and cathode होगा right hand side पे. So for this cell we can write that Zn converted into Zn plus 2, and then anode and cathode separated by this salt bridge, this two vertical line, and then copper plus 2 converted into copper. For this cell representation, from this cell representation we can write the reaction of anode and cathode, right? Anode reaction and cathode reaction we can write from this cell representation. At anode means our left side of salt bridge, right? Hamara salt bridge hai, uske left hand side ka kya hota hai, anode. And on the anode there is oxidation reaction take place, so we can write that zinc solid converted into Zn plus 2 and donate 2 electron, right? Same at the cathode there is a reduction of copper, so we can write that Cu plus 2 accept that 2 electron, right? And then converted into copper, means it is a reduction of copper, right? From this we can write the cell reaction
right? In cell reaction, the two electron are cancelled out. So our cell reaction will be Zn plus Cu plus 2. It gives Zn plus 2 plus copper, right? Means if there is a given of any cell, we can write the cell reaction for this reaction, right? Now we take second example. Here we write platinum H2 gas. It converted into H plus salt bridge. Cadmium plus 2 converted into cadmium. Here it is our salt bridge, right? हर वक्त क्या हमें देखना है अगर जो हमारा सॉल्ट ब्रिज है उसके लेफ्ट हैंड साइड में जो भी रिएक्शन है वो कहाँ पे होगी एनोड पे होगी और जो राइट हैंड साइड में है वो रिएक्शन कहाँ पे होगी कैथोड पे होगी राइट एनोड पे क्या होता है ऑक्सीडेशन और कैथोड पे क्या होता है रिडक्शन राइट हियर वी यूज द प्लेटिनम एज अ इलेक्ट्रॉन राइट बिकॉज ड्यूरिंग रिएक्शन वी आर यूजिंग हाइड्रोजन गैस एंड देयर इज नो पॉसिबिलिटी टू फॉर्म अ हाइड्रोजन इलेक्ट्रॉन राइट Any metal can be used as an electrode. So, whenever there is a liberation of any gas or we are using any gas or liquid, then we have to use the platinum or gold as an inert electrode, right? So, platinum is our inert electrode which just use for the providing surface or transfer of electron. It not participate in reaction, right? For this, we can write the oxidation half and reduction half reaction. On oxidation, occurs at the anode. So, for this reaction, we can write the oxidation, right? Like H2, which converted into H plus. Here, 2H, so we can write that 2H plus and donate 2 electron, right? In the H2, the oxidation state of H is 0 and it increased to plus 1. So, it is an oxidation reaction which occurs on the anode, right? Now, cathode reaction, right? At the cathode, there is a reduction reaction take place. So, we have to write the reduction reaction for the cadmium. So, we can write that cadmium plus 2 accept 2 electrons. Right, and converted into cadmium solid. Now that 2 electrons are cancelled out, so our cell reaction will be H2 plus cadmium plus 2. It gives 2H plus plus cadmium. Right, if there is a number of electron are not same, then multiply with any coefficient and do the same electron. Right. अगर ये इलेक्ट्रॉन सेम ना हो तो हमें किसी भी इक्वेशन को हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं और हमें इलेक्ट्रॉन को सेम करके उसे कैंसिल आउट करके ही सेल रिएक्शन लिखनी है ओके नाउ वी टेक थर्ड एग्जांपल हियर फर्स्ट ऑफ ऑल फाइंड आउट द सॉल्ट ब्रिज राइट इट इज अवर सॉल्ट ब्रिज फ्रॉम द सॉल्ट ब्रिज लेफ्ट हैंड साइड इज अवर एनोड एंड ऑन द राइट हैंड साइड अवर कैथोड At anode, there is oxidation reaction. Here, our anode is zinc. So, we can write the anode reaction Zn. It gives Zn plus 2 and donate 2 electron, right? So, it will be our anode reaction. At the cathode, here, mercury converted into mercury plus 2 converted into mercury, right? Here mercury is in a liquid state, so we use platinum as a inert electrode, right? So our reaction will be mercury plus 2 accept that 2 electron and will be converted into mercury liquid. So cell reaction will be that 2 electron cancel out and we get Zn plus Zn Hg plus 2. It gives Zn plus 2 plus Hg, right? Now here Fe plus 2 is converting into Fe plus 3 and MnO4 minus it converting into a Mn plus 2. Here all solution are in a aqueous state. So we use platinum as a electrode. So our both electrode of cell are in a of platinum, right?
here it is our salt bridge. उसके लेफ्ट हैंड साइड में क्या होता है, अवर हमारा एनोड होता है. सो अवर एनोड विल बी Fe. Here oxidation of Fe, so we have to write Fe plus 2 is converting into Fe plus 3 and will donate one electron. At cathode, we can write that MnO4 minus, which accept the electron and converting into Mn plus 2. The number of electron, हमें अगर number of electron find out करना है तो हमें पता होना चाहिए कि कितना ऑक्सीडेशन नंबर डिक्रीज हो रहा है. तो फर्स्ट ऑफ ऑल इन MnO2 MnO4 माइनस वी हैव टू फाइंड आउट द ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ Mn. द ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ ऑक्सीजन इज माइनस 2. हियर 4 ऑक्सीजन आर देयर, सो ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ ऑक्सीजन इज माइनस 8. सपोज ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ मैंगनीज इज एक्स एंड टोटल चार्ज इज माइनस 1, सो यू विल गेट द ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ मैंगनीज इज प्लस 7. It's a decrease from plus 7 to plus 2, means there is a loss of 5 electron. Here in the anode, the number of electron is 1 and at the cathode the number of electron is 5. So we have to multiply this whole equation by 5. So we will get the cell reaction 5 Fe plus 2 plus MnO4 minus, it gives 5 Fe plus 3 plus Mn plus 2, right? Means हमें कुछ भी करके ये number of electrons same करने हैं in the oxidation reaction and in the reduction reaction. So हम इसे cancel out कर सके और उसके बाद ही हमें cell reaction लिखनी है, right? Now try this reaction by yourself, okay? अभी तक हमने क्या सीखा, तो अगर हमें सेल का रिप्रेजेंटेशन दिया गया है तो उसके अकॉर्डिंग हम सेल रिएक्शन लिख सकते हैं. वैसे ही हम अगर हमें सेल रिएक्शन दी गई है तो हम उसके अकॉर्डिंग सेल रिप्रेजेंटेशन कर सकते हैं, राइट. योर रिएक्शन इज गिवन 2Ag प्लस प्लस H2, इट गिव्स 2H प्लस प्लस 2Ag, राइट. इन रिएक्शन हियर ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ सिल्वर इज प्लस 1, राइट. Oxidation number of hydrogen is 0. Oxidation number of hydrogen is plus 1. And here silver having 0 oxidation number. Means during reaction silver is reducing, right? Because uska oxidation number plus 1 se 0 ho raha hai. It means ki uska reduction ho raha hai. Aur reduction kahan pe hota hai? Always cathode pe hota hai. To silver hamara kya ho gaya? Cathode ho gaya. Vaise hi yahan हाइड्रोजन का ऑक्सीडेशन नंबर इंक्रीज हो रहा है, इट मींस कि उसका ऑक्सीडेशन हो रहा है. और अगर ऑक्सीडेशन हो रहा है इट मींस वो रिएक्शन कहाँ पे होगी, एनोड पे होगी. सो वी कैन राइट द रिप्रेजेंटेशन, राइट. हम क्या लिख सकते हैं, हमारा एनोड कौन सा हो गया, हाइड्रोजन वाला सेल इलेक्ट्रोड, और जो सिल्वर इलेक्ट्रोड है वो हमारा क्या हो गया, कैथोड इलेक्ट्रोड. हमें क्या करना है, तो पहले सॉल्ट ब्रिज लिख दो. उसके लेफ्ट हैंड साइड पे क्या आएगा, एनोड. एनोड में क्या हो रहा है, हाइड्रोजन इज कन्वर्टिंग इनटू अ एच प्लस एक्वियस, राइट. अगर एक्वियस है तो हम यहाँ पे उसकी कंसंट्रेशन दी होगी तो मेजर करेंगे और कुछ नहीं. और अगर देर इज एनी गैस देन वी हैव टू रिप्रेजेंट इट्स प्रेशर 1 bar और 1 atm, जो भी कुछ भी दिया गया हो. नाउ यहाँ क्या होगा, तो हाइड्रोजन गैस है, so we have to use the platinum as a inert electrode, right. And cathode पे क्या होगा, तो cathode पे होगा Ag plus है जो convert हो रहा है हमारा किस में, Ag में, right. यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, aqueous और उसकी concentration and it's a solid. So from the reaction we can represent this cell, right. मतलब हमें अगर सेल की रिप्रेजेंटेशन की गई है तो अभी हम सेल रिएक्शन लिख सकते हैं, और अगर सेल रिएक्शन दी गई है तो उसके अकॉर्डिंग हम सेल को रिप्रेजेंट भी कर सकते हैं, राइट. नाउ यहाँ पे क्या दिया गया है, मर्क्यूरी सल्फेट प्लस कॉपर, इट गिव्स मर्क्यूरी प्लस कॉपर सल्फेट, राइट.
यहाँ पे मर्क्यूरी सल्फेट दिया गया है, हम उसके अकॉर्डिंग ऐसा भी लिख सकते हैं कि Hg+2+copper इट गिव्स Hg लिक्विड प्लस Cu+2, राइट? दैट इज बिकॉज देयर इज द नो चेंज इन ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ कॉपर सल्फेट सॉरी सल्फेट आयन. सो फॉर दिस रिएक्शन वी कैन से दैट अवर मर्क्यूरी इज गोइंग टू रिड्यूस, सो इट विल बी अवर कैथोड and copper will be our anode, right? Always anode is represented at the left hand side, so we can write that copper is converted into Cu+2, right? Or you can also write that copper converting into CuSO4, right? Then you have to represent it salt bridge, and at the cathode mercury is converted into mercury liquid, so Hg+2 converting into Hg, right? Or HgSO4 is converted into Hg. Here the mercury is in a liquid state, so we have to write inert electrode platinum, right? Hope you understand the representation of cell. Now next topic, electrode potential. Electrode potential is represented by capital E. Electrode potential is nothing but the difference developed between the electrode and electrolyte light, right? Means हमें पता है ये हमारी एक galvanic cell है, इसमें ये half cell है और दूसरा half cell है. Means दो half cell से मिलके क्या होता है, हमारा cell complete होता है. एक half cell में क्या होता है, तो एक electrolyte solution होते हैं और इसमें एक electrode होता है, राइट? हमने यहाँ पे जिंक का इलेक्ट्रो ले लिया है और उसे जिंक सल्फेट इलेक्ट्रोलाइट में डीप किया गया है, राइट? ये हमारा कौन सा है, डेनियल सेल है. हमें पता है क्या होता है यहाँ पे इस वाले हाफ सेल में, तो जिंक कन्वर्ट होता है Zn+2 में और क्या करता है, दो इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है. तो ड्यूरिंग रिएक्शन क्या होगा, जो ये जिंक रॉड है उस पे से जिंक Zn+2 में कन्वर्ट होके कहां पे चला जाएगा, सॉल्यूशन में. मींस धीरे धीरे सॉल्यूशन में हमारे Zn+2 आयंस बढ़ रहे हैं, वैसे ही वो इलेक्ट्रॉन कहां आ गए, इलेक्ट्रोड पे. मींस इलेक्ट्रोड पे क्या हो रहा है, तो नेगेटिव चार्ज डेवलप हो रहा है और सॉल्यूशन में कौन सा चार्ज हो रहा है, डेवलप पॉजिटिव चार्ज. अगर देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन चार्ज, मीन्स वहां पे कोई ना कोई पोटेंशियल डेवलप हो रहा है और उसी डिफरेंस की वजह से, चार्ज डिफरेंस की वजह से जो पोटेंशियल डेवलप होता है उसे क्या बोलते हैं हम, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, राइट? सेम यहां भी क्या होगा, तो हमें पता है ये हमारा कौन सा है, कैथोड हाफ सेल है, तो यहाँ पे कॉपर कन्वर्ट होगा, Cu+2 कन्वर्टेड इंटू कॉपर, राइट? मीन्स के सॉल्यूशन में जो Cu+2 है वो कहां पे चला जाएगा, यहां पे, राइट? अगर यहां से Cu+2 कन्वर्ट होके कैथोड पे जा रहा है, इलेक्ट्रोड पे जा रहा है हमारा, मीन्स के हमारे जो सॉल्यूशन है उसमें SO4-2 आयन बढ़ रहे हैं, राइट? मीन्स के यहां पे SO4-2- आयन बढ़ रहे हैं, जो इलेक्ट्रॉन है यहां पे एक्सेप्ट हो रहा है, मीन्स के यहां पे हमारा पॉजिटिव चार्ज बढ़ रहा है, राइट? तो यहां भी क्या हुआ, सॉल्यूशन में माइनस चार्ज हो गया, इलेक्ट्रोड पे पॉजिटिव चार्ज हो गया, तो फिर से यहां पे एक डिफरेंस आ गया पोटेंशियल का, और उसी पोटेंशियल डिफरेंस को हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, राइट? अब ये हमारा इलेक्ट्रोड पोटेंशियल किस किस पे डिपेंड करता है, तो वो डिपेंड करता है फर्स्ट नेचर ऑफ इलेक्ट्रॉन, कि हम जो इलेक्ट्रोड यूज कर रहे हैं उसका नेचर क्या है, वो ऑक्सीडाइज होगा या वो रिड्यूस होगा, उसके अकॉर्डिंग हमारा पोटेंशियल फॉर्म होगा. अगर हमारे इलेक्ट्रोड पे ऑक्सीडेशन हो रही है रिएक्शन, तो हम बोल सकते हैं उसका पोटेंशियल ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, मींस यहां पे जो पोटेंशियल जनरेट होगा उसे हम बोलेंगे ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, और यहां पे जो जनरेट होगा उसे बोलेंगे रिडक्शन पोटेंशियल, राइट? फिर वो डिपेंड करता है कॉन्सेंट्रेशन ऑफ आयन्स इन द सॉल्यूशन, मीन्स हमने जो आयन
सॉल्यूशन लिया है, यहाँ पे हमने जो फिलअप किया है इलेक्ट्रोलाइट, उसकी कॉन्सेंट्रेशन कितनी है? क्योंकि जितनी कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा होगी उतना ये डिफरेंस भी ज्यादा होगा. अगर वो कॉन्सेंट्रेशन कम हुई तो ये डिफरेंस भी कैसा होगा? कम होगा. मीन्स हमारा इलेक्ट्रो पोटेंशियल इस कॉन्सेंट्रेशन पे भी डिपेंड करता है, और दूसरा डिपेंड करता है वो टेम्परेचर पे. राइट ना, स्टैंडर्ड इलेक्ट्रो पोटेंशियल. राइट, ये हो गया हमारा इलेक्ट्रो पोटेंशियल. अब स्टैंडर्ड इलेक्ट्रो पोटेंशियल मीन्स कि जब हम 298 केल्विन टेम्परेचर पर 1 मोलर कॉन्सेंट्रेशन लेकर जो इलेक्ट्रो पोटेंशियल मेजर करते हैं, मीन्स जब हम इलेक्ट्रो पोटेंशियल फाइंड आउट करते हैं, तब अगर हमने कुछ कंडीशन फॉलो कर ली, जैसे कि टेम्परेचर हो गया हमारा 298 केल्विन, कॉन्सेंट्रेशन हो गई हमारी 1 मोलार, और अगर कोई गैस वहां पे प्रोड्यूस हो रहा है या हम उसे यूज कर रहे हो, तो प्रेशर कितना होना चाहिए? 1 atm. अगर हमने इतनी कंडीशन को फॉलो कर लिया, तो तब जो इलेक्ट्रो पोटेंशियल होगा वो हमारा कहलाएगा स्टैंडर्ड इलेक्ट्रो पोटेंशियल, और उसे हम रिप्रेजेंट करेंगे इनॉट सेल से. सही है. अब हमें देखना है सेल पोटेंशियल, और उसे बोलते हैं ईएमएफ ऑफ सेल. राइट, ईएमएफ मींस इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स. राइट, ईएमएफ को बोलते हैं इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स. तो अब सेल पोटेंशियल किसे बोलते हैं? हमने बोला कि इलेक्ट्रो पोटेंशियल क्या है, तो अगर हमने कोई सॉल्यूशन लिया इलेक्ट्रोलाइट और उसके अंदर कोई इलेक्ट्रोड डिप किया, तो सॉल्यूशन मीन्स ये इलेक्ट्रोड और इलेक्ट्रोलाइट के बीच जो डिफरेंस जनरेट हुआ उसे बोलते हैं इलेक्ट्रोड पोटेंशियल. और जब हम ऐसे 2 हाफ सेल लेते और उसे कनेक्ट कर देते, तो ये वाला जो इलेक्ट्रोड हो गया उसका पोटेंशियल, ये वाला इलेक्ट्रोड हो गया उसका पोटेंशियल, ये दोनों इलेक्ट्रोड 2 हाफ सेल के इलेक्ट्रोड के पोटेंशियल का जो डिफरेंस होगा वो क्या कहलाएगा? सेल पोटेंशियल. मीन्स पूरे सेल में जो 2 इलेक्ट्रोड है उनका जो डिफरेंस है वो क्या कहलाता है? सेल पोटेंशियल. मीन्स द पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन द इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ 2 हाफ सेल इज कॉल्ड इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, और क्या बोलते हैं उसे? सेल पोटेंशियल. राइट, अब वो मेजर कैसे होता है? तो सेल, ई सेल मींस हमारा क्या इलेक्ट्रो पोटेंशियल फॉर द सेल इक्वल टू ई कैथोड माइनस ई एनोड. राइट, कैथोड का जो इलेक्ट्रो पोटेंशियल है उसमें से अगर हम एनोड का इलेक्ट्रॉन पोटेंशियल माइनस करेंगे तो हमें क्या मिलेगा? ई सेल मिलेगा. राइट, हम कैथोड को सेल रिप्रेजेंटेशन में कौन सी राइट साइड रिप्रेजेंट करते हैं? तो राइट हैंड साइड पे. सो हम ये भी लिख सकते हैं ई सेल इक्वल टू ई राइट माइनस ई लेफ्ट. राइट, ये हमें याद क्या रखना है? तो जब भी हम ई सेल फाइंड आउट करेंगे तो हमें सिर्फ रिडक्शन पोटेंशियल ही यूज करना है. अब ये रिडक्शन पोटेंशियल क्या है, उसके साथ जो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल क्या होता है वो हम इसके आगे देखेंगे. राइट, लेकिन हमें ये याद रखना है कि जब भी हम ई सेल की कैलकुलेशन करें हमें रिडक्शन पोटेंशियल ही यूज करना है. राइट, चाहे हमारी ऑक्सीडेशन रिएक्शन हो रही हो चाहे रिडक्शन रिएक्शन हो रही हो, लेकिन उस सेल का हमें रिडक्शन पोटेंशियल ही यूज करना है. राइट, अब हमने देख लिया कि इलेक्ट्रो पोटेंशियल क्या है. राइट, बट वो मेजर कैसे होता है वो हमें देखना है, क्योंकि अगर हमें सेल का पोटेंशियल भी मेजर करना है तो हमें उसके लिए इंडिविजुअल कैथोड और एनोड दोनों का इलेक्ट्रो पोटेंशियल चाहिए होगा. राइट, तो हमें ये देखना है कि अब इलेक्ट्रो पोटेंशियल कैसे मेजर होगा. राइट, हमने बोल दिया क्या कि अगर कोई सेल है उसके अंदर इलेक्ट्रोलाइट है, उसके अंदर कोई इलेक्ट्रोड डिप किया गया है, तो इलेक्ट्रोड और इलेक्ट्रोलाइट के बीच का जो डिफरेंस है उसे क्या बोलेंगे हम? इलेक्ट्रोड पोटेंशियल. लेकिन जो ये हाफ सेल हुआ उस पे तो सिर्फ रिडक्शन या ऑक्सीडेशन रिएक्शन होगी, और कभी भी रिडक्शन या ऑक्सीडेशन रिएक्शन अकेली होती नहीं है. मतलब कि अगर हम किसी हाफ सेल का इलेक्ट्रो पोटेंशियल मेजर करना चाहे तो वो हम कर सकते नहीं है. तो उसके लिए क्या चाहिए? हमें दूसरा हाफ सेल भी चाहिए, ताकि क्या होगा कि दोनों के बीच का इलेक्ट्रो पोटेंशियल का डिफरेंस आएगा और वो जो है हम वोल्ट मीटर के थ्रू मेजर कर सकते हैं. राइट, अब अगर हमें ए हाफ सेल का इलेक्ट्रो पोटेंशियल मेजर करना है, ए क्या है? अननोन है.
राइट, जिसका इलेक्ट्रो पोटेंशियल हमें मेजर करना है. तो हमें दूसरा इलेक्ट्रोड ऐसा लेना चाहिए जिसका इलेक्ट्रॉन पोटेंशियल क्या हो, नोन हो. राइट, क्योंकि ये जो वोल्ट मीटर है दोनों का डिफरेंस शो करेगा. अब यहाँ पे जो डिफरेंस आएगा उसमें से हम जो हमें पता है वो इलेक्ट्रोड का पोटेंशियल माइनस कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, जो अननोन है उसका पोटेंशियल भी मिल जाएगा. मींस के जो नोन पोटेंशियल है जिसका यूज हम करते हैं किसके लिए, तो ये जो अननोन सेल है उसका पोटेंशियल फाइंड आउट करने के लिए उस, तो ये जो नोन सेल है उसे बोलते हैं रेफरेंस इलेक्ट्रोड. राइट, और रेफरेंस इलेक्ट्रॉन में मोस्ट ऑफ हम यूज करते हैं हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड. राइट, कौन सा इलेक्ट्रोड यूज करते हैं, हाइड्रोजन इलेक्ट्रॉन. रेफरेंस इलेक्ट्रॉन क्या हुआ, तो अगर हमें किसी एक अननोन इलेक्ट्रोड का पोटेंशियल फाइंड आउट करना है तो उसके लिए हम पूरी सर्किट एक सेल कंप्लीट करेंगे और उसके लिए हम दूसरा इलेक्ट्रोड ऐसा यूज करेंगे जिसका इलेक्ट्रो पोटेंशियल क्या हो, नोन हो, हमें पता हो. राइट, अगर हमें पता होगा तो हम उसे टोटल में से माइनस करके क्या कर सकते हैं, अननोन का फाइंड आउट कर सकते हैं. मींस के इसके थ्रू हमने इसका पोटेंशियल मेजर किया, इसीलिए हम इसे क्या बोलेंगे, रेफरेंस इलेक्ट्रोड. के इसके रेफरेंस में हम इसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल फाइंड आउट कर रहे हैं. तो ये हो गया हमारा रेफरेंस इलेक्ट्रोड और ये हो गया हमारी मेजरमेंट की प्रोसेस इलेक्ट्रोड पोटेंशियल फाइंड आउट करने के लिए. जैसे कि हमने बात की रेफरेंस इलेक्ट्रोड क्या है और रेफरेंस इलेक्ट्रोड के लिए हम कौन सा यूज कर सकते हैं, तो स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड भी बोलते हैं उसे, या फिर हम बोलते हैं नॉर्मल हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड. राइट, मीन्स सी और एनएच ए. राइट, अब ये सवाल है कि हम स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रॉन का क्यों यूज करते हैं, बिकॉज अगर हम स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रॉन का इलेक्ट्रो पोटेंशियल मेजर करेंगे तो वो क्या आएगा, जीरो वोल्ट आएगा. राइट, अगर वो जीरो वोल्ट है तो उसके साथ जो हाफ हमने सेल कंबाइन किया है उसका रिडक्शन पोटेंशियल हम इजीली मेजर कर सकते हैं. तो हम स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड में रेफरेंस इलेक्ट्रोड के लिए किसका यूज करेंगे, हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का यूज करेंगे. राइट, हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड कैसे फॉर्म किया जाता है, तो H2 गैस एट 1 ATM इज पास थ्रू 1 molar HCl सॉल्यूशन एट 298 केल्विन. राइट, एक सेल लिया जाता है, हाफ सेल हमारा, जिसमें क्या लिया हमने, तो एक इलेक्ट्रोड ले लिया हमने. यहाँ पे प्लेटिनम इलेक्ट्रोड का यूज किया है क्योंकि हम हाइड्रोजन गैस की बात कर रहे हैं और गैस इलेक्ट्रोड फॉर्म करना पॉसिबल नहीं है, तो हम क्या करेंगे, प्लेटिनम इलेक्ट्रोड यूज कर लिया. अब क्या करेंगे, तो प्लेटिनम इलेक्ट्रोड हो गया, इसके ऊपर हम हाइड्रोजन गैस को पास करेंगे और प्लेटिनम इलेक्ट्रोड को हमने डीप किस में किया है, तो 1 molar HCl सॉल्यूशन, हम स्टैंडर्ड की बात कर रहे हैं इसलिए सॉल्यूशन की मोलारिटी कंसंट्रेशन कितनी होनी जरूरी है, 1 molar होनी जरूरी है. राइट, अब जब यहाँ पे हम हाइड्रोजन गैस को पास करेंगे तो वहां पे क्या होगा, तो दूसरा जो सेल है उसके अकॉर्डिंग या तो हाइड्रोजन पे रिडक्शन होगा या फिर हाइड्रोजन का ऑक्सीडेशन होगा. राइट, मींस हाइड्रोजन वाले हमारे हाफ सेल का ऑक्सीडेशन होगा या रिडक्शन होगा वो किस पे डिपेंड करता है, जो यहाँ पे दूसरा हाफ सेल हमने अटैच किया होगा, जो जॉइंट किया होगा उस पे डिपेंड करेगा कि ये जो हमारा हाइड्रोजन वाला इलेक्ट्रोड है उसका ऑक्सीडेशन होगा या रिडक्शन होगा. अगर जो इसका ऑक्सीडेशन हो रहा होगा तो हम लिख सकेंगे प्लेटिनम हाइड्रोजन कन्वर्टेड इंटू H+, और अगर रिडक्शन हो रहा होता तो हम लिख सकते हैं H+ इज कन्वर्टेड इंटू H2 गैस. राइट, मीन्स अगर ऑक्सीडेशन हो रहा है तो ये H2 कॉन्सेंट्रेशन H+ में कन्वर्ट होके सॉल्यूशन में चला जाएगा, और अगर रिडक्शन हो रहा है यहाँ पे तो ये जो सॉल्यूशन का H+ है HCl में जो H+ होगा वो यहाँ पे हाइड्रोजन के थ्रू लिबरेट हो जाएगा. राइट, मीन्स हम हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड को यूज करके बाकी सारे इलेक्ट्रोड का पोटेंशियल फाइंड आउट कर सकते हैं. सही है, अब हम बात करेंगे स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल की. राइट, अगर हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड के रिस्पेक्ट में जो दूसरा हमारा इलेक्ट्रोड है उसका ऑक्सीडेशन हो रहा है तो उसकी वैल्यू को हम बोलेंगे स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल. राइट, और
रिडक्शन पोटेंशियल मीन्स अगर हमारे हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड के रिस्पेक्ट में उसका रिडक्शन हो रहा है राइट तो हम उसको क्या बोलेंगे रिडक्शन पोटेंशियल और रिडक्शन पोटेंशियल को हम रिप्रेजेंट करेंगे एसआरपी स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल और एसओपी मीन्स स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल. अब अगर कोई भी इलेक्ट्रोड हो गया तो उसके स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल और रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यू क्या होगी तो उसका मैग्नीट्यूड सेम उसकी वैल्यू सेम होगी लेकिन उसकी जो साइन होगी मैग्नीट्यूड होगा वो क्या होगा डिफरेंट होगा. जैसे कि अगर हम Zn की बात करें वो अगर Zn में से Zn प्लस टू में कन्वर्ट हो रहा है तो क्या हो रहा है उसका ऑक्सीडेशन हो रहा है. मतलब ये हमारी क्या हो गई उसके स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल की वैल्यू वो अगर 0.76 है राइट. तो अगर हमारे Zn में से Zn प्लस टू में से Zn में कन्वर्ट हो रहा है हमारा जिंक मतलब उसका क्या हो रहा है रिडक्शन तो उसके स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यू कितनी होगी -0.76 मींस कि उसकी वैल्यू सेम रहेगी उसका सिर्फ मैग्नीट्यूड चेंज होगा राइट. समझ में आया. किसी भी सेल के हम रिडक्शन पोटेंशियल और ऑक्सीडेशन पोटेंशियल की वैल्यू को देख के एज्यूम कर सकते हैं कि जो हमारा सेल है उसमें किसका ऑक्सीडेशन होगा या किसका रिडक्शन होगा. सही है. अगर रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यू क्या होगी लो होगी तो वो एज अ रिड्यूसिंग एजेंट वर्क करेगा राइट. मतलब जिसकी रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू ज्यादा लो होगी और रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू लो होगी इट मींस कि उसकी ऑक्सीडेशन पोटेंशियल वैल्यू क्या होगी हाई होगी राइट. तो रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू जिसकी जितनी कम होगी वो एज अ रिड्यूसिंग एजेंट वर्क करेगा और अगर किसी की रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू ज्यादा हुई राइट तो वो क्या ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के जैसे वर्क करेगा राइट. तो अगर हमें सेल में देखना है किसका ऑक्सीडेशन होगा किसका रिडक्शन होगा तो उसके लिए हमें उसकी रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू जानना बहुत जरूरी है. अब हम बात करते हैं इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज के बारे में. इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज क्या है तो अगर हम डिफरेंट डिफरेंट एटम्स को उसके इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ रिडक्शन पोटेंशियल के थ्रू अरेंज करते हैं राइट मींस द अरेंजमेंट ऑफ वेरियस एलिमेंट इन ऑर्डर ऑफ देयर इंक्रीजिंग रिडक्शन पोटेंशियल विद रिस्पेक्ट टू स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड इज कॉल्ड इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज राइट. मतलब एलिमेंट्स के रिडक्शन पोटेंशियल के अकॉर्डिंग हम उसे इंक्रीजिंग ऑर्डर में अगर अरेंज करेंगे और जो हमें सीरीज मिलेगी उसे क्या बोलेंगे हम इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज. ये सीरीज के अकॉर्डिंग हम कई सारी चीजें फाइंड आउट कर सकते हो. तो हम इसके बाद पहले देख लेते हैं इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज उसके बाद उसकी एप्लीकेशन भी देखेंगे हम. ये एक इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज है राइट. आप इसे देख सकते हो. अगर आप अप टू डाउन जाओगे तो उसमें रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यूज क्या हो रही है इंक्रीज हो रही है और हमने जैसे बात की जिसकी रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू क्या होती है सबसे लोअर होती है सबसे कम होती है वो क्या होगा स्ट्रॉन्गेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह वर्क करेगा और जैसे जैसे आप नीचे जाओगे तो वो वैल्यू क्या हो रही है इंक्रीज हो रही है और जैसे ही वो इंक्रीज हो जाएगी राइट मतलब जिसकी सबसे ज्यादा रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यू होगी वो क्या होगा हमारा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट. मतलब यहाँ पे हम देख सकते हैं कि फ्लोरिन हमारा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा स्ट्रॉन्गेस्ट और जो लिथियम है वो हमारा क्या होगा तो स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट होगा. और ये जो रिडक्शन सीरीज हमने बनाई गई है वो किसके अकॉर्डिंग बनाई गई है तो वो हाइड्रोजन के रिस्पेक्ट में सारी अरेंज की गई है. इसकी वैल्यूज हमें याद रखने की जरूरत नहीं है ज्यादातर वो वैल्यूज हमें न्यूमेरिकल्स में और उसमें दी जाती है. ओके तो ये हो गई हमारी इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज. अगर हमें किसी मेटल को कंपेयर करने का आया क्वेश्चन में और उसकी रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू नहीं दी गई हो तो ये जो मोस्ट कॉमन मेटल है या एलिमेंट है जिसका ज्यादा से ज्यादा यूज होता है उसको आप ऐसे याद रख सकते हो करीना ने कार मांगी ऑल्टो जैन फरारी सेफ कहे प्रभु है क्यों ना आज ऑडी दिलाओ राइट. कैसे याद कर सकते हो
करीना ने कार मांगी ऑल्टो जैन फरारी, सेफ कहे प्रभु हे क्यों ना आज ऑल्टो दिलाओ। राइट, ए इंक्रीजिंग ऑर्डर एसआरपी वैल्यू है, मतलब पोटेशियम की सबसे कम है यहाँ पे और जो गोल्ड है हमारा उसका रिडक्शन पोटेंशियल सबसे हाई है। राइट, अब हम बात करते हैं एप्लीकेशन ऑफ इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज। राइट, जो हमने इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज देखी है उसका हम कहाँ कहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो पहले ये कि हम कोई भी सेल का ईएमएफ फाइंड आउट कर सकते हैं। राइट, उसका सेल पोटेंशियल फाइंड आउट कर सकते हैं और उसके लिए फॉर्मूला क्या है, ई नॉट सेल इक्वल टू ई नॉट कैथोड माइनस ई नॉट एनोड। एंड हमें यहाँ पे हर वक्त तो कौन सा यूज करना है, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल ही यूज करना है। राइट, दूसरा हम क्या कर सकते हैं, दूसरा हम ये जान सकते हैं कि उसका वो एज अ ऑक्सीडाइजिंग एजेंट वर्क करेगा या वो फिर रिड्यूसिंग एजेंट वर्क करेगा। राइट, अगर रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू क्या है हमारी ग्रेटर है तो हम कह सकते हैं वो एज अ ऑक्सीडाइजिंग एजेंट वर्क करेगा, और अगर रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यू क्या होगी, लो होगी, तो हम बोल सकते हैं कि वो रिड्यूसिंग एजेंट की तरह वर्क करेगा। राइट, हमारी जो इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज है उसमें से हम ये देख सकते हैं कि जो हमारा F2 है, राइट, हमारा जो फ्लोरीन है वो क्या है, स्ट्रांगेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, और जो लिथियम है वो क्या है, हमारा स्ट्रांगेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट है। राइट, दूसरा हम कर सकते हैं कंपेयर द रिलेटिव एक्टिविटीज ऑफ मेटल। राइट, मीन्स हम दो अगर मेटल दी गई हो तो उसको कंपेयर कर सकते हैं, जिसकी रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू लो होगी वो दूसरे मेटल्स को क्या कर सकता है, तो डिस्प्लेस कर सकता है। राइट, जिसकी भी वैल्यू लो होगी तो वो दूसरे को अपने सॉल्यूशन में से क्या कर सकता है, डिस्प्लेस कर सकता है। हमारी इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज है उसके अकॉर्डिंग हम ये भी चेक कर सकते हैं कि हमारी जो रेडॉक्स रिएक्शन कैरिड आउट हो रही है सेल में वो स्पॉन्टेनियस होगी या नॉन स्पॉन्टेनियस होगी। राइट, अगर हम उसका ई नॉट सेल फाइंड आउट कर ले और वो पॉजिटिव आया, इट मींस कि वो हमारी रिएक्शन कैसी होगी, स्पॉन्टेनियस होगी, मींस कि वो गैल्वेनिक सेल वर्क कर रहा होगा। अगर वो ई सेल नॉट की वैल्यू क्या आई, नेगेटिव आई, मींस कि वो रिएक्शन कौन सी है, नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है, और उस रिएक्शन को कैरिड आउट करने के लिए हमें क्या करना होगा, तो कुछ ना कुछ एनर्जी देनी होगी, मींस कि वो गैल्वेनिक सेल हमारा वर्क कर रहा होगा नहीं। इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज के थ्रू ये भी देख सकते हैं कि अगर हम रिएक्शन में हाइड्रोजन, हमारी रिएक्शन में हाइड्रोजन का इवॉल्व होगा या नहीं होगा। राइट, वो कैसे देख सकते हैं, जो हम अदर हाफ सेल यूज कर रहे हैं उसमें जो मेटल है उसकी रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू क्या होगी, नेगेटिव होगी। राइट, मतलब कि वो इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में हाइड्रोजन के ऊपर आता होगा। राइट, तो वो क्या होगा, खुद ऑक्सीडाइज होगा और हाइड्रोजन को H प्लस में से H2 में रिड्यूस कर देगा। मतलब हम हाइड्रोजन किसी भी मेटल के रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू को देखकर ये भी बता सकते हैं कि ड्यूरिंग रिएक्शन हाइड्रोजन कैसे इवॉल्व होगा या नहीं होगा। राइट, नाउ वी विल डिस्कस सम क्वेश्चन अकॉर्डिंग टू द एप्लीकेशन ऑफ दैट इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज। राइट, हियर सपोज एक्स, देर आर थ्री एलिमेंट्स एक्स वाई सेट, एक्स हैविंग -0.76 वोल्ट रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू, वाई इज इक्वल टू 0.80 वोल्ट रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू, एंड जेड इक्वल टू -2.36 वोल्ट रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू। फ्रॉम दिस वैल्यू वी हैव टू राइट द इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ द डिस्प्लेसमेंट। राइट, हमें क्या लिखना है, तो ये वैल्यू के अकॉर्डिंग लिखना है कि कौन सी मेटल किससे डिस्प्लेस कर सकती है। हमें इसका इंक्रीजिंग ऑर्डर लिखना है, मतलब हमें लिखना है कि सबसे पहले कौन सी लगनी है जो किसी को डिस्प्लेस नहीं करेगी। राइट, तो वो हमने क्या बोला, कौन सी मेटल किसको, तो जिसकी रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू क्या होगी, लो होगी। राइट, रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू अगर लो होती है तो वो क्या करेगी, सब एलिमेंट को डिस्प्लेस करेगी। राइट, यहाँ पे तीनों एलिमेंट में सबसे ज्यादा कम वैल्यू किसकी है, जेड की है। राइट, मतलब ये सबको डिस्प्लेस कर सकती है, तो हम लिख सकते हैं कि वो सबको डिस्प्लेस कर सकती है। राइट, उसके बाद किसकी वैल्यू आती है, तो एक्स की, मतलब एक्स जो है
और सबसे ज्यादा वैल्यू किसकी है, वाई की, राइट। मतलब हम ये कह सकते हैं इसके अकॉर्डिंग कि वाई जो है तो वो किसी को डिस्प्लेस नहीं कर सकती, क्योंकि उसके पास रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू कैसी है, सबसे हाई है। जो एक्स है वो वाई को डिस्प्लेस कर सकता है लेकिन जेड को नहीं कर सकता, क्योंकि एक्स की जो वैल्यू है वो वाई से लोअर है लेकिन जेड से क्या है, हाई है। और जो जेड है उसके पास सबसे कम रिडक्शन पोटेंशियल है, राइट। मतलब वो सबको डिस्प्लेस कर सकता है, दोनों एक्स और वाई दोनों को डिस्प्लेस कर सकता है, राइट। नाउ एक और क्वेश्चन देखते हैं हम। यहाँ पे क्या दिया गया है, तीन एलिमेंट है ए बी सी और इनके भी रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू दी गई है, राइट। हमें क्या करना है, तो यहाँ पे ए की वैल्यू है 0.79 वोल्ट, बी की वैल्यू है -0.74 वोल्ट एंड सी की वैल्यू है -2.37 वोल्ट, राइट। हमें अरेंज करना है इन द डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ द रिडक्शन रिड्यूसिंग पावर। ये क्या है एक्चुअली, रिड्यूसिंग पावर। हमें क्या करना है उन्हें, तो उनके रिड्यूसिंग पावर के अकॉर्डिंग डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिख रहा है। डिक्रीजिंग ऑर्डर मतलब कहाँ से स्टार्ट होता है, तो हाई टू लो साइड जाता है, राइट। हमें सबसे हाई रिड्यूसिंग पावर है उसको फर्स्ट लिखना है, फिर उसका कम कम रिड्यूसिंग पावर होता जाएगा उसके अकॉर्डिंग लिखना है। अब बात करते हैं रिड्यूसिंग पावर की, तो जैसे जैसे रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यू क्या होगी, लो होगी, मीन्स कि उसका रिड्यूसिंग पावर क्या हो गया, हाई हो गया, राइट। क्योंकि उसकी रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू लो है, इट मीन्स कि वो इजीली इलेक्ट्रॉन क्या कर सकता है, डोनेट कर सकता है और दूसरों को रिड्यूस कर सकता है। यहाँ पे सबसे ज्यादा कम रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू सी की है, सो हम ऐसा कह सकते हैं कि उसका रिड्यूसिंग पावर सबसे ज्यादा है, उसके बाद आएगा बी और उसके बाद आएगा ए, राइट। तो ये हो गया डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ रिड्यूसिंग पावर, राइट। दूसरा क्वेश्चन दे लेते हैं, उसमें क्या दिया गया है, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यूज दी गई है निकल और आयन की, वो क्या है, -0.23 वोल्ट एंड -0.44 वोल्ट। उसके लिए हमें एक रिएक्शन भी दी गई है, एक्स प्लस y प्लस टू इट गिवस एक्स प्लस टू प्लस वाई, राइट। और हमें क्या फाइंड आउट करना है, तो अगर ये रिएक्शन जो दी गई है वो स्पॉन्टेनियस हो तो कौन सा हम इस दोनों में से x चुने और कौन सा y होगा, तब ये रिएक्शन स्पॉन्टेनियस होगी, वो हमें फाइंड आउट करनी है। तो हमें क्या पता है कि अगर हमारा E नॉट सेल पॉजिटिव आता है, मतलब कि रिएक्शन कौन सी हो जाएगी, स्पॉन्टेनियस हो जाएगी, राइट। हम दोनों केस के लिए देख लेते हैं। हमने ले लिया यहाँ पे x को निकल और y को कौन सा ले लिया, Fe, राइट। अगर x हमारा निकल है तो यहाँ पे एक्स का क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है, मतलब एक्स हमारा क्या हो गया, निकल वाला इलेक्ट्रोड हो गया हमारा एनोड, और एफई वाला कौन सा हो गया हमारा कैथोड। यहाँ एफई का ऑक्सीडेशन रिडक्शन पोटेंशियल दिया गया है कितना है, 0.44, वो हमने रिप्लेस कर लिया क्योंकि एफई हमारा कैथोड हो गया। एनोड पे कौन है निकल, उसका है 0.23, राइट। यहाँ पे हो गया माइनस माइनस प्लस 0.23, मतलब आंसर हमारा आ गया -0.21 वोल्ट, राइट। अगर और यहाँ पे क्या आया, तो ई नॉट सेल हमारा क्या आ गया, माइनस आया, मतलब जब हम एक्स को निकल लेंगे और एफ को हम वाई लेंगे तब ये रिएक्शन स्पॉन्टेनियस होगी नहीं, राइट। तो कब होगी ये रिएक्शन स्पॉन्टेनियस, तो हमने ले लिया x को Fe और y को ले लिया निकल। अब x क्या है हमारा Fe, तो ये हमारा एनोड हो गया और ये हमारा हो गया कैथोड। तो निकल की रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू है -0.23 एंड एनोड है -0.44, मतलब -0.23 माइनस माइनस प्लस 0.44, तो हमारा आंसर आएगा +0.21 वोल्ट। मतलब अगर जब हम Fe को x और Ni को निकल को y लेते हैं तब हमारे रिडक्शन हमारा E सेल जो आया वो पॉजिटिव है, मतलब के वो रिएक्शन कौन सी होगी, स्पॉन्टेनियस। मींस के जब हमने x को कौन लिया, Fe, हमारा x हो गया Fe और y हो गया निकल, राइट। तो हम ऐसे कोई भी क्वेश्चन हो तो उसे सॉल्व कर सकते हैं थ्रू द इलेक्ट्रोकेमिकल
series. Hope you understand today's all topic. If there is any query, then you can message me, right? And wait for next video, right?